पानी का दैत्य कहलाता है ये जानवर। नाम सुनकर कांप जाएंगे आप। पानी में कई सारे जानवर होते हैं जो बेहद खतरनाक होते हैं। इन जानवरों को देखते ही इंसान की हवा टाइट हो जाती है। आज हम इन्हीं जानवरों में से एक की बात करेंगे जो बेहद ही खतरनाक है। ये जानवर पानी के दैत्य के नाम से मशहूर है। अब आप सोच रहे होंगे कि ऐसा कौन सा जानवर है जो पानी का दैत्य कहलाता है। दरअसल ये जानवर मगरमच्छ है, जो पलक झपकाते ही यमलोक के दर्शन करा सकता है। ये अपने शिकार को बार बार पानी में पटकता है, जिससे वे कमजोर महसूस करने लगते हैं। अपने चिकने शरीर के चलते ये पानी में काफी तेजी से तैरते हैं। मगरमच्छ पानी में रहते हुए एक शिकारी जीवन जीता है।